तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हम सभी लोगों ने देखा था कि सोहो वुल्फ किंग के टूटे हुए माना स्टोन को एब्जॉर्ब करने लगा था, तो आप हमें उस मेमोरी को दिखाया जाता है जहां पर एक बहुत ही खूबसूरत से जगह होते हैं और वहां पर कोई बोलता है डायमेंशनल पोर्टल के मदद से ट्रेवल सक्सेसफुल रहा। डिवाइन रियलम से मैं अपना प्लेनेट मिडिल अर्थ पर वापस आ गया हूँ। ये वो सपना था जिसे मैं चाहता था, लेकिन 60,000 साल बाद का मिडिल अर्थ वो मिडिल अर्थ नहीं था जिसे मैं जानता था। ये सब बोलने वाला वुल्फ किंग होता है और इसे देखने के बाद सोहो बोलता है वुल्फ किंग भी मिडिल अर्थ से था। क्या हमारा पास्ट पूरी तरीके से अलग था? मेमोरी में फिर से वुल्फ किंग बोलता है इंसान जाइंट और ऑक्स का शिकार बन गए थे। जिन टाइगर क्लैन ने ऑक्स का सामना किया उनका खात्मा कर दिया गया और कैट फॉक्स का इलाका जाइंट के पैरों तले कुचला जा रहा था। मिडरियल एक ऐसा जगह हुआ करता था जहां सभी जातियां अपने अपने इलाकों में शांति से रहते थे। एक दिन पूरे मिडरियल को कंट्रोल करने की मंशा लेकर ऑक्स ने ड्रैगनों के साथ अलायंस बना लिया और ब्लैक ड्रैगन को पूजना शुरू कर दिया। ब्लैक ड्रैगन अब एक गॉड बन चुका था, उसके पास बहुत ही ज्यादा पावर था और ऑक्स ने शेष बचे हुए कुछ जातियों को गुलाम बना लिया जिनके पास आत्मसमर्पण करने के अलावा और कोई दूसरा रास्ता नहीं था। ऑक्स ने गुलामों को गर्म लोहे से पीठ पर ड्रैगनों के पंखों का निशान बना दिया और यही निशान मिडिल अर्थ से दूसरे प्लेनेट पर हमला करने का पहला कदम था। हमें उस ऑक्स मैजिशियन को दिखाया जाता है जो कि बोलता है इस निशान में डिवाइन पावर सील है। एक दिन तुम सब एक ब्रिज बिल्ड के फाउंडेशन बन जाओगे जो मिडरियल को धोखेबाजों से बचाएगा। और तभी वहां पर कोई आकर उस मैजिशियन को एक मुक्का मार देता है जिससे वो पीछे जाकर गिरता है। वो उठकर सामने की ओर देखते हुए बोलता है आखिरकार तुम कौन हो? एक इंसान। हमें दिखाया जाता है कि ये वुल्फ किंग होता है। वो उसे बोलता है क्या मैं तुम्हें कोई आम इंसान दिखाई दे रहा हूँ? वो मैजिशियन घबराते हुए बोलता है ये मत कहना कि तुम इंसानों का देवता हो। एक इंसान जो डिवाइन रियलम पर पहुंच गया है उसे मिडरियल के मामलों में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए, वरना मिडरियल के ऑक्स के देवता और ड्रैगनों के किंग ब्लैक ड्रैगन तुमसे इस चीज का बदला लेगा। वुल्फ किंग उसे पकड़कर जान से मारते हुए बोलता है ड्रैगन किंग ये पंखों वाले छिपके लिया मैं मिडरियल के ऑर्डर को बर्बाद करने के लिए तुम्हारे जैसे ऑक्स और उन ड्रैगनों को बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगा। इसके बाद उनके बीच बहुत ही खतरनाक लड़ाई शुरू हो जाता है और सोहो ये सब कुछ देखते हुए बोलता है तो इसी तरीके से फर्स्ट डिवाइन ड्रैगन वार शुरू हुआ था जिसे मैंने पहले भी देखा था और यहाँ पर हारने के बाद मिडरियल अब ऑक्स प्लेनेट बन गया। वुल्फ किंग डिवाइन ड्रैगन के साथ खड़ा था, उसने गेट खोला और ब्लैक ड्रैगन से अपने चुराए हुए लैंड को दोबारा हासिल करने के लिए मिडरियल के ग्रेट कैटाक्लिज्म को लीड किया, लेकिन वो इसमें नाकामयाब हो गया जिसके बाद वो दूसरे डायमेंशन में खो गया। हमें एक और छोटा सा मेमोरी दिखाया जाता है जहाँ पर कि वुल्फ किंग एक ब्लैक फीमेल फिगर के पास था और वो वहाँ पर रोते हुए बोलता है मुझे माफ कर देना, मैं कसम खाता हूँ मैं तुम्हें वापस लेकर आऊंगा, मैं जरूर से तुम्हें वापस लेकर आऊंगा। सोहो इसे देखते हुए बोलता है आखिरकार वो किसके सामने रो रहा है? एक औरत के सामने। फिर हमें एक और छोटे से मेमोरी में वुल्फ किंग को उसी ग्रेप स्टोन वाले जगह पर दिखाया जाता है जहाँ पर इस वक्त सोहो है और वो उस जगह पर बहुत ही ज्यादा गुस्सा करते हुए तबाही मचा रहा था जिसे देखते हुए सोहो बोलता है तो वुल्फ किंग भी डिवाइन रियलम के रिवाइज साइट पर आया था। इस तरह से ऐसा करने से तो आसपास के सभी ब्लैक मैन जाग जाएगा। और फिर एक और छोटे से मेमोरी में ब्लैक कुरो को दिखाया जाता है जिसे देखते हुए सोहो बोलता है ब्लैक कुरो अगर मैं उस मूवमेंट को देख पाता जिस वक्त वो उस माना स्टोन को एब्जॉर्ब करता है तभी वो मेमोरी भी चेंज हो जाता है और दूसरी मेमोरी में वो एक अलग जगह पर पहुंच जाता है जिसे देखते हुए सोहो बोलता है आखिरकार मैं अब कहाँ हूँ? क्या मैंने किसी पोर्टल को ओपन कर दिया और डिवाइन रियलम के रिवर्स साइड से एस्केप कर लिया? लेकिन आखिरकार ये कौन सा जगह है? ये तो धरती जैसा बिल्कुल भी नहीं लग रहा है। तभी हमें वहाँ पर उस ऑर्क मैजिशियन को दिखाया जाता है जो कि कोई मैजिक परफॉर्म कर रहा था जिसे देखते हुए सोहो बोलता है लाशों का पहाड़, क्या वो वहाँ पर कोई ब्लैक पोर्टल बना रहा है
ये तो वही ऑक्समन है जिसे मैंने अभी अभी देखा। इसका मतलब ये मिट्रेल है। हमें वहाँ पर बहुत सारे ऑक्स को दिखाया जाता है जिसे वो मैजिशियन बोलता है, बहादुर और योद्धाओं जाग जाओ, जल्दी ही चुने गए योद्धा हमारे धर्म युद्ध के लिए दूसरे दुनिया का द्वार खोल देंगे। उनका खून हमें डिवाइन रियलम तक ले जाएगा और ब्लैक ड्रैगन हमारे साथ रहेगा। इसके बाद वहाँ पर एक ब्लैक पोर्टल ओपन हो जाता है और वहाँ पर हमें ब्लैक ड्रैगन के पंखों को भी दिखाया जाता है। तभी वो मेमोरी भी चेंज हो जाता है और दूसरे मेमोरी में हमें एक बहुत बड़े से पत्थर के गेट जैसा कुछ दिखाई देता है जिस पर कुछ तस्वीरें खुदाई किया हुआ था। सोहो उसे देखते हुए बोलता है, ये तो एक ड्रैगन है। प्लेनेट अरुका पर हमला करने वाले ड्रैगन को क्वीन यानूर के लीड में कैटफॉल्क और एल्फ द्वारा रोका गया था। मैंने उस एल्फ क्वीन को पहले भी देखा था उस जायंट के मेमोरी में। और तभी वहाँ पर एक रेड पोर्टल अपीयर होता है जिसके अंदर से और कोई नहीं बल्कि फेरी जेनेस बाहर आती हैं जो कि बहुत ही ज्यादा गुस्से में दिखाई दे रही थी। इसके बाद हमें एक सीन में वाल्ट्री, एक सीन में मरे हुए बहुत सारे पेड़ पौधे और एक सीन में एक ज़ॉम्बी दिखाई देता है। और इसी के साथ सोहो एक जोरदार चीख मारते हुए होश में आ जाता है। वो माना स्टोन टूटा हुआ होने के वजह से सोहो को ये सब कुछ मेमोरी इस तरीके से दिखाई पड़ा। हर बार के तरफ फिर से सोहो को साइड इफेक्ट होता है और वो बोलता है, हर बार जब ये क्लियर होने ही वाला होता है तभी मेमोरी खत्म हो जाता है। मैं तो ये भी नहीं देख पाया कि वुल्फ किंग इस जगह से एस्केप करने में कैसे कामयाब हुआ। तभी उसके सामने एक सिस्टम पैनल खोलता है जिस पर उसका लेवल अप भी हुआ था और एक स्किल भी अनलॉक हुआ था जिसका नाम था डायमेंशनल ट्रैवल पोर्टल क्रिएशन। ये देखकर वो पहले बहुत ही ज्यादा हैरान होता है और फिर खुश होकर हंसते हुए बोलता है, कम से कम मुझे सबसे जरूरी चीज तो मिल गई। इस स्किल के साथ मैं शायद से इस जगह से बाहर निकलने में कामयाब हो जाऊंगा। आखिर में प्रॉब्लम बस ये है कि मैं अब तक इनफ लेवल अप नहीं कर पाया। अब अगर मैं वुल्फ किंग के यादों में जो कुछ भी देखा उसे सुलझा लूं तो फिर शायद कुछ मदद मिल सकता है। मिडरियल के ऑक्स टाइप ने ब्लैक ड्रैगन के साथ मिलकर अर्थ और डिवाइन रियलम पर हमला किया था जिसका कारण था अपने मरते हुए मिडरियल को बचाना। मिडरियल के बाद वुल्फ किंग उस दिशा में चला जहां कुरो के मेमोरी ने इशारा किया था। दीवारों पर एंशिएंट टाइम के तस्वीरें मौजूद थे, वो सब कुछ जो प्लेनेट अरुका पर हुआ था। सेकेंड डिवाइन ड्रैगन वार का हिस्ट्री वहीं पर रिकॉर्ड किया गया। यहाँ के कब्रों पर लिखी हुई अक्षरों के तरह ही वहाँ के कैटफॉक अक्षरे थे। ये सभी रिकॉर्ड कैटफॉक वुमेन वॉरियर को सम्मानित करते हैं जिन्होंने डिवाइन ड्रैगन वार के सेंटर में एल्फ वॉरियरों को लीड किया था जो कि था क्वीन यानूर। अब मुझे समझ में आया कि वुल्फ किंग के आखिरी जवाब का मतलब क्या था। उसने मुझे यानूर टेम्पल जाने के लिए कहा था। अगर मैं वहाँ पर जाऊँ तो क्या मुझे वो जवाब मिल जाएंगे जिन्हें मैं ढूंढ रहा हूँ। यानूर कोई ऐसी नाम नहीं है जिसे मैं पहली बार सुन रहा हूँ। वो एक एल्फ प्रिंसेस थी जो बाद में गैया बन गई। वो भी यानूर क्लैन से थी जो यानूर को शार्प करता था। क्या यानूर को मेरे बारे में पहले से पता था? उसने अपने प्रिंसेस को मेरे पास क्यों भेजा और फेरी किंग जानूस ने ये सब छुपाने की कोशिश क्यों की? फिर सोहो ऊपर के ओर देखकर चिल्लाते हुए बोलता है, तुम्हें क्या लगता है जानूस, क्या मेरा अंदाजा सही है? तुम ये सब देख रहे हो है ना? तुम्हें वुल्फ किंग के साथ मुझे भी मार देना चाहिए था। क्या तुम उतने ताकतवर नहीं थे कि मुझे मार पाओ? और फिर इस्माइल करते हुए बोलता है, मेरे हाथ से मरने से तुम्हें कोई भी नहीं बचा सकता जानूस। और फिर दोबारा से मन में बोलता है, लेकिन मुझे लगता है कि मैंने वुल्फ किंग के यादों में एक बहुत ही जाना पहचाना चेहरा देखा। वो काले शरीर वाली औरत, कहीं वो ब्लॉन्ड आई तो नहीं थी? फिर सोहो धरती पर डायरेक्टर मिसो से कॉन्ट्रैक्ट करता है और उससे इस बार में पूछता है। सोहो डायरेक्टर मिसो से पूछता है, क्या कोई भी काले शरीर वाला औरत नहीं है? डायरेक्टर मिसो बताती है, नहीं ऐसा कोई भी नहीं है। सिर्फ सोहो गिल में ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया में भी ऐसा मामला अभी तक सामने नहीं आया है। यहाँ पर एक बात क्लियर करना चाहूंगा कि मॉन्ग का जो सिस्टर है वो इस टाइमलाइन में अभी तक ब्लैक ड्रैगन में ट्रांसफॉर्म नहीं हुआ है। इसी वजह से डायरेक्टर मिसो ऐसा बता रही हैं।
हैं। डायरेक्टर मिसो आगे सोहो को बताती हैं, हम सभी कैंपों पर इस बार में इन्फॉर्म कर देंगे और अगर कुछ भी पता चलता है तो फिर तुरंत ही उन्हें रिपोर्ट करने के लिए कहेंगे। डायरेक्टर मिसो के इसी बात के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ आप सभी से एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।